أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. صدق الله العظيم. محترم بھائیو، دوستو، بزرگو، یہ سورہ کافرون کا درس ہے. سورہ کافرون مکہ میں نازل ہونے والی سورت ہے. اس سورت کے نازل ہونے کا پس منظر، یعنی بیک گراؤنڈ آپ کہہ لیجئے، وہ اس طریقے کا ہے کہ جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو نبوت ملی اور آپ علیہ الصلوۃ والسلام کو حکم ہوا کہ آپ اسلام کی دعوت دیجئے، آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے لوگوں کو ایک اللہ کی طرف بلانا شروع کیا. تو کچھ لوگوں نے اس دعوت کو قبول کیا اور اسلام لے آئے. بہت بڑی تعداد تو مکے میں وہ تھی جن لوگوں نے اسلام قبول نہیں کیا، لیکن ان کا جو مذہب تھا بت پرستی والا، وہ اپنے اس مذہب میں شک و شبہ میں پڑ گئے کہ جس مذہب پر ہم اور ہمارے باپ دادا سالوں سے چلے آ رہے ہیں، کیا وہ سچا مذہب ہے یا یہ جو اسلام کے نام سے نیا مذہب آیا ہے یہ سچا ہے؟ شک شبہ میں پڑ گئے. اور پھر لوگ تحقیق کرنے لگ گئے. اس دور میں مکے کے جو چودھری قسم کے سردار تھے، جن لوگوں نے اپنی سرداری اپنے مذہب کے نام سے قائم کی ہوئی تھی، ان لوگوں کو اپنی سرداری خطرے میں پڑی نظر آنے لگی. لہذا ان لوگوں نے پہلے تو یہ راستہ اپنایا کہ مسلمانوں پر خوب ظلم کیا، طرح طرح سے انہیں پریشان کیا کہ یہ لوگ اپنا مذہب چھوڑ دے، یا کم از کم یہ کہ اپنے مذہب کی تبلیغ اور اپنے مذہب کی دعوت چلانا ہی چھوڑ دے. لیکن جس کے دل میں سچے طور پر اسلام اتر گیا تھا، ہزاروں اور لاکھوں تکلیف کے بعد اور بے شمار ظلم کے پہاڑ توڑے جانے کے باوجود بھی، نہیں ہے کہ وہ اپنے اسلام سے پھرے، بلکہ اسلام کی تبلیغ اور اسلام کی دعوت دینا اس سے کبھی نہ رکے. جہاں جیسے موقع ملتا تھا وہ اپنے اسلام کو پہنچاتے رہتے تھے. مکے کے سرداروں نے، جو مشرکین تھے، ان لوگوں نے دیکھا کہ ڈرانے دھمکانے سے اور مار پیٹ سے کوئی کام چلا نہیں ہے، اس لیے دوسرا راستہ انہوں نے اپنایا کہ ان لوگوں کو لالچ دی جائے، ترغیب دی جائے اور اس سے آگے بڑھ کر آپس میں بیٹھ کر صلح کر لی جائے. صلح کے لیے ان لوگوں نے جو پرپوزل رکھا، اس پرپوزل میں اس قسم کی باتیں تھی کہ دیکھو، ہم تمہارے معبود یعنی اللہ کو ہم برا نہیں کہیں گے، تم ہمارے معبودوں کو برا نہ کہو. اور دوسری بات یہ کہ ایسا کرو کہ ہم بھی تمہارے معبودوں کی عبادت کرتے ہیں اور تم ہمارے معبود کی عبادت کرنے لگ جاؤ، جھگڑا ہی ختم ہو جائے گا. تم جس اللہ کی کہتے ہو ہم اس اللہ کی عبادت کرنا شروع کر دیتے ہیں، اور ہمارے جو معبود ہے اس کی بھی ہم کریں گے، اور تم بھی ہمارے معبودوں کی عبادت کرنا شروع کر دو اور اپنے معبود کی بھی کرو، تو جھگڑا بھی ختم ہو جائے گا. اور اگر خیر اس میں ہوئی، اللہ کی عبادت کرنے میں خیر ہوئی،
तो हमें भी, हम अल्लाह की इबादत कर रहे हैं तो उसका हिस्सा हमें भी मिल जाएगा, और अगर खैर हमारे बुतों की इबादत करने में हुई तो तुम्हें भी उसका हिस्सा मिल जाएगा, ऐसा प्रपोजल रखा। कुछ रिवायत में ऐसा है कि उन लोगों ने प्रपोजल ऐसा रखा कि एक साल हम अल्लाह की इबादत करेंगे, दूसरे किसी की नहीं करेंगे, सब मिलकर कि भैया सारा अल्लाह की इबादत का है, सारा मक्का अल्लाह की इबादत करेगा, और दूसरा साल हमारे जो माबूद है लात और उज्जा उसकी इबादत की जाएगी, फिर अल्लाह की इबादत कोई नहीं करेगा, तो फिर झगड़े खत्म हो जाएंगे, हम सब मिलकर रहेंगे, ऐसा प्रपोजल उन लोगों ने रखा। इस पर यह आयत, ये सूरत नाजिल हुई अल्लाह की तरफ से, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ऐसा एग्रीमेंट करने से मना किया गया कि आप सुलह के लिए इस किस्म का एग्रीमेंट कि जिसकी वजह से आपको कुफ्रिया और शिरकिया अमाल करने पड़ जाए, ऐसा एग्रीमेंट कभी भी नहीं हो सकता। तौहीद के साथ और अल्लाह की इबादत के साथ कोई कॉम्प्रोमाइज नहीं हो सकता। इस पर यह सूरत नाजिल हुई। अल्लाह जल्ल शानु उसमें फरमाते हैं قُلْ يَا أَيُّهَا الْكَافِرُونَ, اے نبی جی آپ فرما دیجئے, یعنی آپ اعلان کر دیجئے کہ کافروں, لا اعبد ما تعبدون, جن معبودوں کی تم عبادت کرتے ہو میں اس کی عبادت نہیں کرنے والا, ولا انتم عابدون ما اعبد, اور اگر تم نہیں مان رہے ہو اللہ کی تو کوئی حرج نہیں, میں جس کی عبادت کر رہا ہوں اس کی عبادت تم نہیں کر رہے ہو تو اس کا نتیجہ تم نہیں بھگتو گے, ولا انا عابد ما عبدتم, اور جس کی تم عبادت کرتے ہو اس کی عبادت نہ میں آج کروں گا نہ کل کروں گا, ولا انتم عابدون ما اعبد, اور جس معبودوں کی تم عبادت کر رہے ہو ان کی میں عبادت نہیں کروں گا, لکم دینکم ولی دین, تمہارے لیے تمہارا دین ہے اور میرے لیے میرا دین ہے۔ یہ آخری درجے کی بات ہے, یعنی پہلے دعوت دی اسلام کی, ان کو سمجھایا اسلام نہیں سمجھ میں آ رہا, تو وہ کہتے ہیں کہ چلو تم اپنے مذہب پر ہم اپنے مذہب پر, آخری درجے کی یہ بات ہو سکتی ہے صلح کی بات۔ مفسرین نے اس صورت کے تحت میں ایسی جگہ پر جہاں پر ایک سے زیادہ مذہب کے لوگ رہتے ہیں, جیسے ہم اپنا ملک سمجھ سکتے ہیں, اس وقت عرب کا علاقہ تھا, سوشل ڈائیورسٹیز جس کو ہم کہتے ہیں, بہت سارے کمیونٹی کے لوگ, بہت سارے مذہب کے لوگ الگ الگ رہتے تھے, ایسے میں رہنے کے لیے آپس میں مل جل کر رہنے کے لیے جو صلح اور ایگریمنٹ ہوتے ہیں, اس صورت کے تحت میں مفسرین نے لکھا ہے کہ کسی بھی جگہ پر مسلمان غیر مسلموں کے ساتھ رہ کر, چاہے کمیونٹی کے حساب سے کوئی ایگریمنٹ بنے یا ملک کے حساب سے بنے, اس میں مسلمان ایسا ایگریمنٹ کبھی بھی سائن نہیں کر سکتے اور ایسی صلح کبھی بھی نہیں کر سکتے کہ جس میں کفریہ اور شرکیہ اعمال کرنے پڑے, کہ جس کی وجہ سے بت پرستی کرنی پڑ جائے, ایسا کبھی نہیں کر سکتے۔ ہاں اتنا ہے, اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے عملی طور پر مدینہ منورہ پہنچ کر آپ نے فرمایا ہے, مکے میں آپ کے ہاتھ کافی حد تک بندھے ہوئے تھے, آپ نے کوششیں بہت کی, لیکن صلح کے لیے بھی پرپوزل آیا تو ایسا کہ آپ ہمارے معبود کی عبادت کریں ہم تمہارے معبود کی عبادت کریں گے, ایسا پرپوزل آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے ایکسیپٹ نہیں کیا اور صاف اعلان کر دیا کہ تمہارے معبودوں کی میں عبادت نہیں کر سکتا, میں تو میری پہلی دعوت ہی یہی ہے کہ ایک اللہ کو ماننا ہے, ایک اللہ کی عبادت کرنا ہے, اس میں پھر اور معبود کو میں کیسے مان سکتا, یہ تو میری دعوت کا پہلا سٹیپ ہے, اس کو میں کبھی بھی نہیں چھوڑ سکتا۔ مکہ میں تو آپ کا آپ نے اس پروپوزل کو ایکسیپٹ نہیں کیا, لیکن مدینہ منورہ میں پہنچنے کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے آپس میں سب کو مل کر رہنے کا ایک زبردست معاہدہ اور صلح اور ایگریمنٹ کیا, اور آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے اس وقت کے لیے مدینہ منورہ میں ایسا نظام بنایا کہ آپ نے جتنی کمیونٹیز تھی ہر ایک کے پاس آپ الگ الگ طور پر گئے اور ہر ایک کے ساتھ الگ الگ ایگریمنٹ کیا آپ نے۔ آپ علیہ الصلوۃ والسلام مدینہ میں جو یہودی تھے تو یہود میں تین قبیلے تھے, کہنے کے لیے تینوں کا مذہب یہودی تھا,
लेकिन तीनों कबीले अलग थे, तीनों की रहन सहन काफी हद तक अलग थी, तो आपने तीनों से अलग अलग डील की। फिर इसी तरीके से मदीने में कुछ ईसाई थे, उन लोगों से आप मिले और उनसे अलग डील की। कुछ मुशरिकीन रह गए थे, उनके साथ मिलकर अलग डील की। अतराफ के कुछ कबीले थे, उनके साथ मिलकर अलग डील की। यानी आप अलैहिस्सलाम ने वहां चलकर ऐसा नहीं कहा कि भाई ये सारे मुशरिकीन हैं, ये सारे काफिरीन हैं और हम मुसलमान हैं तो दो ही कौम है, इस तरह से आपने नहीं किया। बल्कि सोशल डाइवर्सिटीज जिसको हम कहते हैं, आज हमारे मुल्क का ये बहुत बड़ा मसला है, हमारे मुल्क का बड़ा मसला है। हम लोग अपने मुल्क में ऐसा समझ रहे हैं कि हम थोड़े से मुसलमान हैं, उसके अलावा बाकी सब मुशरिक और काफिर हैं। और इस वजह से हम ऐसा समझ रहे हैं कि हम तो कोई 20% के आसपास है मुल्क में और बाकी 80% मुशरिकीन है। हम सबको यही गिनते हैं, 80% हिंदू है और 20% मुसलमान है। हालांकि ऐसा है ही नहीं। मुल्क की हकीकत अगर उस तरीके से देखी जाए जिस तरीके से अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीने में पहुंचकर देखी थी, तो आपको नजर आएगा कि मुल्क में हिंदू सिर्फ 3% है, हिंदू सिर्फ 3%, ज्यादा जोर लगा लो तो 7% बस। फिर इस मुल्क में जिसको हम दलित और एससी और ओबीसी वगैरह कहते हैं वो 1% है, और ये आदिवासी बिरादरी जिसको हम कहते हैं वो 11.5 करोड़ है। यानी मुल्क के हिसाब से मिला लो तो 7-8% या उसके आसपास हो जाते हैं। फिर लिंगायत बिरादरी है साउथ इंडिया के अंदर, वो कोई 7.5 करोड़ के अंदर है। फिर सिख बिरादरी है, फिर ईसाई है और बहुत सारे अलग अलग। हमने सबको एक मान लिया है और हम समझते हैं कि 20% है इसलिए हम मरऊब होके रहते हैं। यहाँ तक कि बहुत सारी चीजों में हमने मरऊब होकर इस्लाम भी छोड़ दिया है, बहुत सारी चीजों में अपना तरीका भी छोड़ दिया है। हालांकि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चाहते तो मदीने में जो यहूदियों के 3 कबीले थे ना, सबको एक मानते हैं, भाई सबका मजहब तो एक है ना। आपने सबका मजहब जाहिर में एक नजर आने से एक नहीं माना, सबको अलग अलग फील किया है। इसमें बहुत बड़ा फायदा और बहुत बड़ी खैर छुपी हुई है। आप हर कबीले के साथ डील करें और इस तरीके से आप डील करें कि भाई तुम अपने अपने जो मजहब के अमल है उस पर आप पैरोकार रहे, लेकिन मिलजुल कर रहने में हम मिलकर आपस में अमन और इत्तेफाक के साथ रहेंगे। आप अपने मजहब पर अमल करें, हम उसमें आपके साथ कोई छेड़खानी नहीं करेंगे। हम अपने मजहब पर अमल करें, हम अपने पर्सनल लॉ में अपने मजहब पर अमल करेंगे, हम मामलात में अपने मजहब पर अमल करेंगे, हम शादी बियाह में अपने मजहब पर अमल करेंगे, उसमें आप लोगों को नफा नहीं देगा। इस तरीके से अगर आप देखेंगे इस मुल्क में शुरू से इसी तरीके से हो रहा है, लेकिन पिछले कुछ अरसे से ऐसी बात समझाई जा रही है कि बस थोड़े से मुसलमान है बाकी सब हिंदू है, इसलिए हिंदू कोड ला दिया जाए या फिर कॉमन सिविल कोड ला दिया जाए, जिसकी वजह से सोशल डाइवर्सिटीज जितनी है सब खत्म हो जाए और जो घरेलू जिंदगी के कानून जिसको पर्सनल लॉ कह सकते हैं वो सब एक हो जाए और उसकी वजह सबके लिए समान कोड आ जाए, जिसकी वजह से बहुत सारे कुरान पर अमल करना हमारे लिए नामुमकिन बन जाए। इसलिए ये सूरत हमें पैगाम देती है। इस सूरत में बज़ाहिर तो देखने के लिए ऐसा नजर आ रहा है कि ये सिर्फ काफिरों को कहा जा रहा है कि अरे काफिरों तुम जिस माबूद की इबादत करते हो हम उसकी इबादत नहीं करेंगे, लेकिन उसके साथ साथ ये पैगाम भी छुपा हुआ है गैर मुस्लिमों के साथ ताल्लुकात कैसे रखने चाहिए। जो इस्लाम में दाखिल नहीं है बाकी सब जितने हैं उनके साथ ताल्लुकात हम कैसे रखेंगे। उनके साथ ताल्लुकात रखने में मुफस्सिरीन ने बहुत आसान अंदाज में एक जबरदस्त चीज समझाई है, मैं उसका खुलासा आपके सामने रखता हूँ। 3 तरीके के ताल्लुकात होते हैं। एक ताल्लुक तो होता है जिसको मुवासात कहते हैं, यानी हर किसी को फायदा पहुंचाने की सोच कि मेरे जात से हर एक को फायदा पहुंचे और किसी को मेरी तरफ से तकलीफ ना पहुंचे,
चाहे वो मुसलमान है या गैर मुस्लिम है, बल्कि किसी को भी तकलीफ हो रही है तो मैं अपने एतबार से उस तकलीफ को दूर करने की कोशिश करूंगा, उसके गम में उसके दर्द में उसका शरीक और हमदर्द बनूंगा। इसको कहते हैं मुवासात। इस्लाम ये कहता है कि हर एक के साथ होना चाहिए, ऐसे ताल्लुकात हर एक के साथ होना चाहिए, चाहे वो किसी भी मजहब को न मानने वाला। इस्लाम तो क्या, बल्कि वो नेचरी और जिसको हम देहरिया कहते हैं, नास्तिक कहते हैं गुजराती में, किसी भी मजहब के मानने वाला नहीं है लेकिन इंसान है, तो उसके साथ वो ताल्लुक होगा कि उसको हम अपनी तरफ से जितना हो सके फायदा पहुंचाने की कोशिश करेंगे, राहत पहुंचाने की कोशिश करेंगे। वो अगर दुख और तकलीफ और गम में है किसी भी वजह से, तो हम चाहेंगे कि उसकी तकलीफ दूर करें, उसके गम और दर्द में उसका हिस्सा बनेंगे। इसको कहते हैं मुवासात। ये हर एक इंसान के साथ होगा, उसमें किसी मजहब के एतबार से कोई कमी बेशी नहीं हो सकती। और ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी किया है गैर मुस्लिमों के साथ आप अलैहिस्सलाम का सलूक, बहुत सारी हदीसें और बहुत सारे वाकयात इसके मौजूद है। फिर दूसरे ताल्लुकात जो होते हैं जिसको मदारात कहते हैं, मदारात यानी जाहिर खुश अखलाकी, जैसे कि हर एक के साथ हंसते चेहरे से मिलना, हर एक के साथ सलाम दुआ करते रहना, हर एक के साथ कारोबारी डील करना, इसमें भी इस्लाम हमें यही पैगाम देता है कि हम इसमें बहसियत इंसान हर एक के साथ अच्छा मामला करेंगे। ये नहीं कि गैर मुस्लिम आया तो उसको धोखा दे दो कारोबार में, उसको बेवकूफ़ बना दो और उसको गलत माल सही कहकर पहना दो, ये मामला कभी भी नहीं हो सकते उनके साथ। हर एक के साथ ज़ाहिर खुश अखलाकी, हर एक के साथ अपने दौर से ये पहले जैसा ही है और उसमें भी हर एक के साथ होगा, इसमें मजहब की वजह से कोई तफरीक और मजहब की वजह से कोई फर्क नहीं पड़ सकता। तीसरी चीज जिसको मुवालात कहते हैं, मुवालात उसका उर्दू तर्जमा देखो तो दिली दोस्ती जिसको हम कहते हैं, दिल की दोस्ती, ऐसी दिल की दोस्ती कि आदमी अपने दोस्त के रंग में रंगना शुरू करते, ऐसी दिली दोस्ती मुस्लिम के अलावा किसी के साथ नहीं रखी जा सकती कि उसके साथ रहते रहते उसके रंग में रंगना शुरू कर दे। यानी इन शॉर्ट इतना आप समझ लीजिए कि गैर मुस्लिमों के साथ अखलाक, गैर मुस्लिमों के साथ ताल्लुकात, गैर मुस्लिमों के साथ मामलात, बिजनेस और खाना पीना, इन सब करने में कोई हर्ज नहीं है, आप कीजिए, बल्कि करना ही है। हमें अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो अखलाक सिखाए हैं उसमें कि इनके साथ आप अखलाक के साथ पेश आइए ताकि इस्लाम की खूबियां उनके सामने भी पेश आ जाए, ये तो करना ही है, लेकिन साथ साथ में मुवालात से एहतियात करना है। यानी ऐसा ना हो कि उनके साथ अच्छे ताल्लुकात करने में हम कुफ्रिया और शिरकी अमाल करते हो जाए, उनके प्रोग्रामों में शरीक होते होते, उनकी तकरीबों में और उनको अपने यहाँ बुलाते बुलाते हम भी कोई शिरकिया बोल बोलते हो जाए, शिरकिया काम करते हो जाए, ऐसा हरगिज नहीं होगा। इसी तरीके से उनके कल्चर को हम अपनाते हो जाए, ऐसा भी नहीं होगा। ताल्लुकात उनके साथ जरूर रखेंगे, उनको गिफ्ट देंगे, उनको हदिये देंगे, उनकी दावतें करेंगे, उनके प्रोग्रामों में शरीक होंगे और जहां तक हो सके अगर उन पर हालात और तकलीफ आई हुई है तो अपने एतबार से मदद करेंगे, दूर करने की कोशिश करेंगे, लेकिन उनके रंग में रंगना, उनका कल्चर अपनाना और मौके मौके से कुफ्रिया बोल बोलते हो जाना, शिरकिया काम करते हो जाना, इससे इस्लाम मना करता है। सूरह आल इमरान की आयत नंबर 28 में अल्लाह यत्तखिज़ुल मुमिनून अल काफिरीन औलिया मिन दूनिल मुमिनीन, कि ईमान वाले के अलावा किसी गैर मुस्लिम के साथ मुवालात यानी दिली दोस्ती नहीं होनी चाहिए, इससे मना किया गया। तो ये इसी आयत का पैगाम है, इसी सूरत का पैगाम है कि हम गैर मुस्लिमों के सामने भी अच्छे अखलाक के जरिए से इस्लाम को पेश करने की कोशिश करेंगे। फिर अगर वो ऐसा कहेंगे कि चलो ऐसा करो, जैसे आज एक बात चल रही है जिसको उर्दू के अंदर तो वहाबत अधियान कहते हैं कि सारे मजहब एक ही है, सब मजहब सच्चे है, तुम अपने मजहब पर रहो, हम अपने मजहब पर रहे, हमारा मजहब भी सच्चा है, कभी कभी तुम भी आ जाओ और तुम भी कभी कभी सूर्य नमस्कार कर लो, कभी कभी तुम भी आ जाओ और हमारे यहाँ फला फला दुर्गा पूजा होती है उसमें शरीक हो जाओ, हमारे यहाँ गरबे की पूजा होती है उसमें शरीक हो जाओ,
ऐसा। और हम कभी कभी तुम्हारे यहाँ ईद की नमाज पढ़ने आ जाएंगे, रोजा इफ्तार करने आ जाएंगे और फला फला कर देंगे, ऐसा कभी नहीं होता। बेशक आइए, एक रोजा नहीं 330 रोजे हमारे यहाँ इफ्तार कीजिए, हम ईद के दिन आपके यहाँ गिफ्ट पहुंचाएंगे, कोई हर्ज की बात नहीं है। लेकिन इसकी वजह से हम तुम्हारे मजहबी उमूर अंजाम देने लग जाए, शिरकिया और कुफ्रिया बोल बोलते हो जाए, ये कभी भी नहीं हो सकता। और इसके साथ साथ हम तुम्हारा कल्चर अपनाते हो जाए, ये भी नहीं हो सकता। ये हमें इस सूरत में खास तौर से पैगाम दिया गया है। अल्लाह जल्ल शानु हमें इस सूरत में और भी फजाइल भी हैं, अल्लाह ने चाहा इंशाल्लाह उसको अगले दर्स में सूरह नसर के दर्स के साथ ले लिया जाएगा। इस सूरत की फजीलतें क्या है और इस सूरत के फायदे क्या है, और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस सूरत को कहाँ कहाँ पढ़ने के लिए बतलाया है, और कुछ सवाल है उसके जवाब हो जाए। सवाल में एक सवाल ये है कि निकाह के बाद रुखसती के लिए बीच में कितना टाइम ज्यादा से ज्यादा हो सकता है, यानी निकाह हो गया अब रुखसती करनी बाकी है तो कितने टाइम के बाद रुखसती कर लेनी चाहिए, उससे ज्यादा करे तो बुरा होगा, इस किस्म का सवाल है। उसका जवाब ये है कि शॉर्ट जवाब तो इतना है कि निकाह के बाद रुखसती कभी भी कर सकते हैं, कोई टाइम लिमिट नहीं है। एक दिन में भी कर सकते हैं, 10 दिन में भी कर सकते हैं, 1 साल में भी, 5 साल में भी, कभी भी कर सकते हैं। शॉर्ट जवाब इतना है। लेकिन जब हम ये जवाब सुनते हैं कि भाई कभी भी कर सकते हैं, कोई टाइम लिमिट नहीं है, तो हम लोगों को थोड़ा अजीब सा लगता है कि निकाह हो गया है फिर 3-3 साल 5-5 साल तक क्यों बिठा के रखा है, रुखसती कर लेनी चाहिए। हम लोगों को अजीब इसलिए लगता है कि हमने निकाह के कॉन्सेप्ट में अपनी तरफ से एक चीज बढ़ा दी है जो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में नहीं होती थी, जिसको हम मंगनी कहते हैं, सगाई कहते हैं। सगाई का कॉन्सेप्ट हमने अपने खुद बढ़ाया हुआ है। उस जमाने में क्या होता था कि किसी के यहाँ से प्रपोजल आया है, लड़की वाले की तरफ से आया है या लड़के वालों की तरफ से आया है, जाकर दोनों ने एक दूसरे को देख लिया, खानदान देख लिया, या लड़का लड़की ने आपस में एक दूसरे को देख लिया, पसंद आ गया, तो हमारा पसंद आने के बाद क्या करते, एक बार नक्की कर ही दी तुझे, सगाई थी गई। फिर उसके बाद भी कभी कभी प्रोग्राम करते रहते हैं, और फिर शादी से कुछ दिन पहले तो और पक्का करने के लिए और रसीद बनाने के नाम से एक बड़ा सा प्रोग्राम कहते हैं कि अब पक्का हुआ। फिर उसके बाद फिर निकला होता है, फिर उसके बाद फिर रुखसती होती है। उस जमाने में ऐसा नहीं था, उस जमाने में यह था कि जब दोनों के खानदान वाले एक दूसरे को पसंद आ गए, मियां बीवी ने एक दूसरे को पसंद कर लिया, तो पसंद कर लिया तो फिर निकाह हो जाता था। पसंद कर लिया, प्रपोजल एक्सेप्ट कर लिया, तो बस जैसे सुबह में पसंद किया है तो दोपहर में निकाह हो गया, दोपहर में पसंद किया तो रात में निकाह हो गया, आज पसंद किया तो कल निकाह हो गया, निकाह कर लेते थे। फिर रुखसती अपनी सहूलत से करते थे, 10 दिन में सहूलत हो गई तो रुखसती 10 दिन में कर ली, 2 महीने में सहूलत है 2 महीने में कर ली, 6 महीने में कर ली, साल में कर ली, जैसी सहूलत जैसी तैयारियां उस एतबार से फिर रुखसती हो जाती थी। कभी तो सुबह में पक्का हुआ है, दोपहर में निकाह हुआ और शाम को रुखसती हो गया, ऐसा भी होता था। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो निकाह हजरत आयशा रजी अल्लाह अन्हा के साथ हुआ, हजरत आयशा रजी अल्लाह अन्हा का प्रपोजल खुद अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक खातून आई थी और उसने कहा था कि भाई आप अबू बकर की बेटी के साथ निकाह कर लीजिए। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मुझे भी जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने ऐसा ही दिखाया था, तो फिर पैगाम रखा गया और निकाह हो गया। लेकिन रुखसती 3 साल के बाद हुई, 3 साल के बाद रुखसती हुई। तो निकाह और रुखसती के बीच में टाइम लिमिट कोई नहीं है, आप एक दिन के बाद भी कर सकते हैं, 10 दिन के बाद भी कर सकते हैं, कभी भी कर सकते हैं, लेकिन बहुत लंबा ना किया जाए, इसलिए कि वैसे भी हम लोग शादी बहुत लेट कर रहे होते हैं। मंगनी कोई 20-22 साल के बाद मंगनियाँ होती है, फिर 25-26 साल में निकाह होते हैं, और फिर उसके बाद भी आप रुखसती के लिए टाइम निकालोगे तो बहुत लंबा हो जाएगा, इसलिए निकाह कर ले उसके बाद जल्दी से रुखसती हो जानी चाहिए। इसलिए कि मंगनी के बाद से लेकर काफ़ी दिनों से लड़के लड़की का आपस में दिल लगा हुआ है, अब बहुत इंतजार होता है दूसरी चीजों में, आमतौर से निकाह हो जाने के बाद जहन नहीं लगता है, इसलिए जल्दी से रुखसती करने की तरगीब दी गई है। दूसरा सवाल यह था कि
फजर में और जोहर में सुन्नतें जो पहले की सुन्नत है, फजर की दो रकात फर्ज से पहले दो रकात सुन्नत है मुअक्कदा, इसी तरह से जोहर में भी पहले चार रकात सुन्नत है मुअक्कदा है, ये रह गई किसी की तो बाद में उसको पढ़नी या नहीं पढ़नी, तो उसका जवाब यह है कि बाद में उसको पढ़ना है। फजर में दो रकात सुन्नत रह गई है तो उसको बाद में जब सूरत तुलू हो जाए, जिसको हम इशराक का टाइम कहते हैं, उस वक्त पढ़ ले। और जो जोहर में है सुन्नत पहले रह गई है तो फिर फर्ज नमाज के बाद पहले दो रकात सुन्नत अदा करे, उसके बाद जो चार रकात सुन्नत रह गई थी उसको अदा करना है। और एक तीसरा सवाल, अभी ईशा में मेरे ख्याल से फर्ज नमाज के बाद ही किया लेकिन मेरे जहन से निकल गया वो सवाल, तो मैं चाहता हूँ कि इंशाल्लाह उसको अगले दिन मतलब भाई, इसलिए कि पहले पूरा सवाल समझ लो उसके बाद में जवाब समझ कर इंशाल्लाह जवाब दूंगा। अल्लाह जल्ल शानहु में सही समझ अमल की तौफीक नसीब फरमाए। सुभानअल्लाह वबिहम्दिही, सुभानअल्लाहु वबिहम्दिक, अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता, अस्तग़फिरुका वअतूबु इलैक। जज़ाकअल्लाहु खैरा।